हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं दो सोनी के पार्टी स्पीकर के बीच में बैटल ग्राउंड। दोस्तों एक मॉडल है पावर से चलने वाला एंड एक मॉडल है बैटरी से चलने वाला। सो आज हम इन दोनों मॉडल्स के बीच में बैटल ग्राउंड करेंगे एंड देखेंगे कि यार कौन सा मॉडल एक्चुअल में बेटर है आज की डेट में। सो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको मॉडल नंबर बता देता हूँ। पहला है सोनी SRS XP 500 एंड दोस्तों दूसरा मॉडल है सोनी MSC V21D। दोस्तों इन दोनों मॉडल्स के बीच में आज हम बैटल ग्राउंड करेंगे एंड देखेंगे कि यार एक्चुअल में आज की डेट में कौन सा मॉडल बेस्ट है। अगर दोस्तों आपको घर के लिए चाहिए तो घर के हिसाब से कौन सा मॉडल साउंड क्वालिटी वाइज ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस देगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इन दोनों मॉडल्स का प्राइस भी बता देता हूँ। सोनी SRS XP 500 का अभी करंट प्राइस चल रहा है 26,500 रुपीज एंड सोनी MSC V21D का अभी करंट प्राइस चल रहा है 21,990 रुपीज। सो देखा जाए यार प्राइस पॉइंट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस हमें दोनों मॉडल्स के बीच पे देखने को मिल रहा है। क्या एक्चुअल पर साउंड क्वालिटी में भी इतना डिफरेंस हमें देखने को मिलेगा, ये चीज़ आज की वीडियो में आपको क्लियर होने वाली है। साथ में दोस्तों यार आप सबको पता है हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटल ग्राउंड वीडियो हो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते। अगर दोस्तों आपको इन दोनों मॉडल्स के फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस के बारे में डिटेल पे जानना होगा तो जरूर से आप इन दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस को देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक दे दूंगा। अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना होगा, हिंदी पे साउंड टेस्ट देखना होगा तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सर वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। No stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me right but they know. Liars, right but they wanna show. Singers, sing what they told. But I know you got something else to say. Right but they know. Show singers sing what they told, but I know you got something else to say. You know what time it is? Marvin Devine, Uber, Axel, and you know how we do. You know what time it is? Marvin Devine, Uber, Axel, and you know how we do. Just wanna turn
alive. About humanity. Didn't even get to cross. Didn't even get to cross. तो दोस्तों कैसा लगा आपको दोनों मॉडल्स का साउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक अब आपको पता लग गया होगा कि इन दोनों मॉडल्स पर हमें एक्चुअल पे किस तरीके का साउंड परफॉर्मेंस मिलता है एंड आपके लिए कौन सा मॉडल बेस्ट है। सो मुझे अपना एक्सपीरियंस जरूर से कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोस्तों, अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। बट जैसा कि दोस्तों यार, ये दोनों मॉडल सोनी ब्रांड के ही हैं एंड कन्फ्यूजन भी बहुत ज़्यादा है कि यार पावर वाला लें या बैटरी वाला लें। सो दोस्तों यार, यहाँ पर मेरे हिसाब से अगर आपको पार्टी इंजॉय करनी है या आपको आउटडोर पे बजाना है या बड़े हॉल पे बजाना है, तब दोस्तों आप सोनी के पावर वाले पार्टी स्पीकर को परचेस करिए। ये एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, यानी कि सोनी MSC V21D को परचेस करिए, आपको बढ़िया परफॉर्मेंस मिलने वाला है। बट दोस्तों अगर आप म्यूजिक लिसनर है, अगर आपको लोअर बेस ज़्यादा बढ़िया लगता है एंड आप अपने साथ कैरी कर लेकर जाना भी चाहते हैं पार्टी स्पीकर को, तो वहाँ पर आप सोनी SRS XP 500 को परचेस करिए। ये एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन है क्योंकि इस पर हमें इनबिल्ट बैटरी मिल जाती है। बट अगर हम पार्टी के हिसाब से देखें तो यार, पार्टी के हिसाब से अभी भी जो सोनी के पावर वाले पार्टी स्पीकर हैं, मेरे हिसाब से वो काफ़ी बेटर ऑप्शन है। क्योंकि दोस्तों यार, साउंड जो है इनका बिल्कुल पार्टी स्पीकर की तरह ही हमें मिलता है, मतलब कि जैसे बड़े DJ होते हैं उन्हीं की तरह इसका भी साउंड आउटपुट मिलता है। ये चीज़ दोस्तों हमें सोनी SRS XP 500 पर देखने को नहीं मिलती है। इसका साउंड हमें सिमिलर JBL पार्टी बॉक्स 100 की तरह ही देखने को मिलता है। यहाँ पर मतलब आपको लोअर बेस अच्छा मिलेगा, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलेगी, वोकल्स हर एक चीज़ काफ़ी बढ़िया मिलेगी, बट लाउडनेस उतनी बेटर नहीं मिलेगी। सो फ्रेंड्स, यही है इन दोनों मॉडल्स के बीच में डिफरेंस साउंड क्वालिटी में, जो कि मैंने टू बी ऑनेस्ट आपको बता दिया है। अब आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि यार आपको कौन से वाले को परचेस करना है एंड आपकी क्या क्या डिमांड है, वो चीज़ आप देख लीजिएगा। साउंड के रिलेटेड तो मैंने आपको बता दिया है। बाकी डिटेल पे अगर आपको स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में जानना होगा दोनों मॉडल्स के, सो मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक दे दूंगा, जाकर आप देख लीजिएगा। सो यार, आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।